जिनकी काविशों से मेरी इतनी इसमें मेहनत नहीं है मैं आपको सब बताऊं ये सारी मेहनत इस वक्त इस प्रोग्राम को इस मकाम पर लाने के लिए आ, मेरे पार्टी के जनरल सेक्रेटरी सरदार अब्दुल रहीम साहब जो बहुत एक कीमती सरमाया है हमारी पार्टी के लिए उनके लिए भरपूर तालियां देखें कैसे बजती हैं इसके बाद हमारे जो मेहमान यहाँ मौजूद हैं बिश साहब हैं उस्ताद का तो इतना दुनिया में एहतराम है आपको पता है कि जब अदालतों में जज को पता चलता है कि उस्ताद आया तो जज भी अपनी कुर्सी से खड़ा हो जाता है तो सिकंदर मेहंदी साहब के लिए कैसे देखती हूँ कैसे तालियां बरती हैं उस्ताद के लिए बिशफ साहब हैं उनको वेलकम करती हूँ स्वामी साहब बैठे हुए वे, हैं उनको वेलकम करती हूँ इसके बाद हमारे पार्टी के बहुत नौजवान फारुख साहब उनको और आप सब और हम सब की जोशी नौजवान पार्टी की जान अरशद शर साहब उनको भी मैं वेलकम करती हूँ और सब आप सबको भी वेलकम क्योंकि आप सब माशाल्लाह इस वक्त यहाँ मौजूद हैं, मेरी बहनें मौजूद हैं मेरी बेटियाँ मौजूद हैं और उसके बाद अगर मीडिया को भूल जाऊँ तो मेरा सारा एडिट हो जाएगा तो मेरे मीडिया के भाई बुजुर्ग जो इस वक्त मौजूद हैं आप सबको वेलकम करते हैं जनाब आज जो प्रोग्राम है वो है एस एस डी ओ की तरफ से जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको कहते हैं सस्टेनेबल सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ये पूरे चार सुबह हैं मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बोलूंगी क्योंकि उनके जो असल रूह रवा है वो इसके बारे में आपको बताते चले गए लेकिन आज जो प्रोग्राम हम कर रहे हैं उसका जो टॉपिक है वो है अमन पीस और जब हम इस पर बात करते हैं तो मैं एक लम्हे को सोचने पे मजबूर हो जाती हूँ कि हम पाकिस्तान को आजाद हुए तकरीबन अब तो पूरी सदी होने को आई हमारा पाकिस्तान अब बहुत जवान होने के बाद आगे बढ़ चुका है और इतने साल हो गए हैं कि इतने सालों गुजरने के बाद भी अगर मैं यहाँ खड़ी होकर अपने मुल्क के नौजवानों को अपने बुजुर्गों को अपनी माओ बहनों बेटियों को कहूं कि अमन कायम करो अमन कायम करो अमन से रहो पीस से रहो ये मुल्क जो तो तुम्हारा तुम्हें मिला है इतनी आसानी से नहीं मिला जिन लोगों ने ये मुल्क आजादी से हमें दिलाया उनका खून इस सरजमीन में शामिल है हो सकता है यहां भी हो, हो सकता है कहीं और भी हो उन्होंने उनके अबाव अजदाव ने जिस तरह ये मुल्क हमें दिया इतना आसान नहीं था गर्दनें कटी हमारे जो लोग हिजरत कर, कर आए और जो यहां मौजूद थे उन्होंने हमें बताया कि अस्पतें लूटी लुटे पुटे का आए और यहां के लोगों ने उनको दोनों हाथों से वेलकम किया तो पाकिस्तान ऐसे ही तो नहीं मिला हमें और मिला किस दिन और मिला किस दिन जिस दिन हमारे सत्ताईस रमजान मुबारक जब हमारा कुरान पाक हमें क्या तो महीना और क्या तो दिन और फिर इस मुल्क को जब नाम दिया गया तो क्या दिया गया यह मुल्क किस पर अब कायम हुआ ला लाला मोहम्मद रसूल कलमे पर यह मुल्क हमें मिला है तो इस मुल्क को बनने के लिए जितनी जदोजह जितनी काविशें हैं उसके बाद भी मैं अस्सी साल के बाद यहाँ बोलूं अमन कायम करो पीस कायम करो किसको बोल रही हूं हम सब तो अमन के रहने वाले है या नहीं हम तो अमन चाहते हैं तो फिर वो कौन है जो हमारे अंदर बैठकर हमें हमें बहकाता है हमारी सफों में इंतजार फैलाता है हमारे घरों हमारे मोहल्लों में हमारे शहरों में दहशत गर्दी करता है वो कौन है